कंस्ट्रक्शन साइट पर काम करते वक्त सेफ्टी सबसे जरूरी होती है। रूल 1, हार्ड हैट बिना हेलमेट के साइट पर कदम भी मत रखो। रूल 2, सेफ्टी शूज आयरन टो वाले शूज से पैर सुरक्षित रहते हैं। रूल 3, रिफ्लेक्टिव जैकेट ताकि विजिबिलिटी बनी रहे, खासकर रात में। रूल 4, सेफ्टी हार्नेस हाइट पे काम करते वक्त लाइफ लाइन पे बंधना जरूरी है। रूल 5, डोंट यूज फोन मशीनरी एरिया में फोन का इस्तेमाल माना है। रूल 6, साइट क्लेanलीनेस छोटी छोटी चीजें भी स्लिप्स और एक्सीडेंट्स का रीजन बन सकती हैं। सेफ्टी रूल्स का पालन करो ताकि साइट सुरक्षित हो और काम स्मूथ चले। और ऐसे और ज्ञान के लिए सब्सक्राइब करो सिविल साइट ज्ञान।